नमस्कार, क्विक ज्ञान चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप अपने फ़ोन से किसी को कॉल लगाते हैं या कॉल करते हैं तो आपके फ़ोन पे आवाज़ नहीं आ रहा है, आवाज़ नहीं पता चल रहा है, तो उस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं। तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ढूंढना है। सेटिंग्स ढूंढने के बाद अब आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपके फ़ोन में एक ऐप्स या ऐप लिस्ट या ऐप मैनेजमेंट के नाम से कोई भी एक ऑप्शन दिखेगा, तो आपको उस पर क्लिक करना है। तो हमारे फ़ोन में ऐप्स दिया गया है, तो चलिए हम ऐप्स पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आपको मैनेज ऐप्स पे क्लिक करना है और आपके फ़ोन में जो भी ऐप इंस्टॉल्ड होगा यहाँ पे दिखने लगेगा। अब इसमें आपको क्या करना है कि फ़ोन सर्विसेज को आपको ढूंढना है। ढूंढने के बाद अब आपको क्या करना है कि फ़ोन सर्विसेज पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऊपर में आपको एक स्टोरेज का ऑप्शन दिखेगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है और आपको क्लियर डाटा पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको क्या करना है कि क्लियर ऑल डाटा पे फिर से क्लिक करना है और इसको यहाँ से डिलीट कर देना है। इतना करने के बाद आपको बैक करना है। बैक करने के बाद आपको नीचे में एक फोर्स स्टॉप का ऑप्शन दिखेगा या ऊपर में दिखेगा, तो आपको जहाँ पर भी दिख रहा है आपको उस पर क्लिक करना है और यहाँ से इसको फोर्स स्टॉप कर देना है। इतना करने के बाद आपको रिसेंट से सारे चीज़ को हटा देना है। उसके बाद अपने मोबाइल के डिस्प्ले को आपको क्या करना है कि ऊपर से नीचे की ओर डाउन करना है और एक बार फ्लाइट मोड को ऑन करना है। ऑन करने के बाद फिर से आपको क्या करना है कि इसको ऑफ कर देना है। इतना करने के बाद अब यहाँ से इसको कट करना है। कट करने के बाद अब आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में फ़ोन ऐप पे कीपैड पे आपको थोड़ा देर उंगली दबा के रखना है, लॉन्ग प्रेस करना है। उसके बाद आपको एक ऐप इन्फो का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको एक स्टोरेज का ऑप्शन दिखेगा। अब आपको इस पर क्लिक करना है और नीचे में आपको एक क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है और फिर से आपको क्या करना है कि क्लियर ऑल डाटा को सिलेक्ट करना है और यहाँ से इसको डिलीट कर देना है। उसके बाद अब आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में डायल पैड कीपैड को ओपन करना है। उसके बाद यहाँ से आपको किसी भी नंबर पे आपको कॉल लगाना है। तो चलिए यहाँ पर हम कॉल लगा लेते हैं। कॉल लगाने के बाद अब आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में वॉल्यूम बटन को दबाना है और यहाँ से आपको यह चेक कर लेना है कि आपके फ़ोन में वॉल्यूम बटन का जो आवाज़ है वह फुल है कि नहीं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे फ़ोन में वॉल्यूम का आवाज़ फुल है। इस तरह से इतना चेक करने के बाद आपको कट कर देना है। तो इस तरह से अगर आपके फ़ोन में कॉल करने पे आवाज़ नहीं आ रहा था, कम आ रहा था, तो उस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। धन्यवाद।